Should we start, madam? Yes, yes, please. Good evening to one and all. On behalf of Thane Jilla Agri Shikshan Prasarak Mandals, Pragati College of Arts and Commerce, Dombivli, let me welcome at the outset our today's chief guest and chief speaker of the day, Dr. Pallavi Shah. She is the assistant professor at NKTT College and the proprietor and founder of Wings. This program, this webinar is being organized in IQSE in association with Commerce Association. IQSE plays a very important role into organizing various activities throughout the year by itself and also by association with various departments and association. As per Pragati Entrepreneurs, I would like to just very briefly state that it is a very unique, madam, program where every year actually we organize a fun and fair where the students will get an opportunity to actually be the entrepreneur and do the trading of buying and selling activities. But because of this pandemic, from last 2 years, we have been organizing webinar and calling eminent personality so that they would guide our students to become Pragati entrepreneurs and how to develop right from ideas and capital and everything. So I think we have a very eminent personality today for that. So I once again welcome madam. I also welcome our principal, Dr. Jyoti Pohane madam, our vice principal and convener of Commerce Association and head of the Department of Commerce, Dr. Anuja Bapat madam, all the IQSE members and all the student participants. Without taking much of a time, I think first we will have a word from the convener. So I request Bapat madam to please give the word about the association as well as this program. Bapat madam. Yes, thank you, Bhagat madam. Good evening to everyone. Today's guest speaker, Dr. Pallavi Shah, principal madam, Dr. Jyoti Pohane, IQSE coordinator, Dr. Kishori Bhagat, and all my teachers, colleagues, and dear students. Today is the inauguration program of Commerce Association, since this is the first activity of the current academic year. So I would like to give a very brief introduction about Commerce Association. Commerce Association was established in the year 1997 with the objectives of providing information to the students about recent trends in commerce and management, then to inculcate leadership qualities in them and to build a confidence and overall personality development in the students. And the association, it is functioning with a team of all dynamic teachers consisting from the Department of Commerce and Department of Accountancy along with student members. I'm not audible, students. Someone has given the message. No, you are audible, madam. Okay, thank you. So we have a very strong team of teacher members and student members, and with the help of this team, we organize various activities throughout the year. Like we organize various workshops, conferences, seminars, poster making, co-curricular and co-curricular activities like poster making, quiz, and guest lectures with we call various eminent personalities from industries as well as from the academy. So Commerce Association, we try to provide a platform to the students to exhibit their knowledge and talent. And we also want try to make our students self-reliant and self-employed. So on that basis, today we have organized this activity. We have selected the topic, entrepreneur skill and business development. And I'm very happy that today we have invited an apt person as a guest speaker, who is a very close friend of mine, and I know her for last 15 years. She is a very dynamic person, a risk taker, I can say, having entrepreneurial qualities. And she has led with various startups also. So I'm quite sure that today's webinar will surely help our students to learn the skills, entrepreneurial skills, and some of them can even come up with
good qualities of entrepreneurship and they can be the tomorrow's entrepreneur. So I welcome you, madam, once again, and thank you so much. Thank you. Thank you, madam. This was very much essential as because of this pandemic, the students are not regular in the college and online lectures are going on, and therefore introducing the Commerce Association and the various activities as well as IQAC was very important. Now, without taking much of a time, first let me request to our principal to give the welcome address. Jyoti Pohane, madam. Yes, thank you, madam. Am I audible properly? Yes, ma'am. Yes. Okay. Thank you. On behalf of Thane Jilla Agri Shikshan Prasarak Mandal's Pragati College, I welcome our today's guest, Dr. Pallavi Shah. I also welcome Vice Principal and Convener of Commerce Association, Dr. Anuja Bapat, IQAC Convener, Dr. Kishori Bhagat, and all my colleagues, as well as dear students. This is the 25th year of our college. And in this 25th year, we have decided to have the various programs and activities which will be different than the regular activities which we have every year. So, Commerce Association and IQAC and Pragati Entrepreneur has organized this webinar on entrepreneur skill and business development. Pragati College is always keen to see that the education is important, but along with that, the student should get a better opportunities for developing their career and having the earning resources after their graduation. And therefore, we always have such activities in which first we give the training to the student for appearing for the placement interviews, campus placements, etc. And later on, we organize such campus placements and interviews or send the students to the different organization where they will get a better placement. This is on one side, but on the other side, we think that instead of doing work for the others, the student should do work for themselves. That means they should become the entrepreneurs. Because when you work for yourself, it is definitely different than when you work for the others. As much efforts you put in, that much success you get when you are an entrepreneur. And therefore, college is always behind organizing such an activities where the entrepreneur skills and of the students will be developed in different areas. And from that point of view, Pallavi Shah Madam is the best choice to guide our student, because she herself is into service as well as she is an entrepreneur. So both the way she is balancing her career. And if such an eminent personality guide our student, definitely our student will also get such skills. So on the occasion of this webinar, I give my best wishes to all my colleagues and to all my students, and also give my best wishes for this program. Once again, I welcome Dr. Pallavi Shah. Thank you very much. Thank you, madam. Let us move ahead with the program. Now I would request the member of accounts department, Manoj Makwana, sir. Dr. Manoj Makwana, sir. This is the first platform where we call him a doctor. Congratulations, doctor, for the recent completion of your PhD. And I would request you to please introduce our today's guest speaker. But before that,
Let me give you the flow of the webinar that will be conducted. Dr. Manoj will welcome Dr. Pallavi Shah. Thereafter, Pallavi Shah Madam will continue with her lecture and guiding the students. And just a request to Bapat Madam that in case Bhagwat Madam is not available, if she is available, she will give the vote of thanks, or else Bapat Madam will give the vote of thanks. So this is the way that we will go with our webinar. So let me welcome Dr. Manoj Makwana sir and request him to introduce our today's guest speaker. Over to you, sir. Dr. Manoj sir. Sir, unmute yourself. Dr. Manoj Makwana, sir. Yes, madam. Thank you, madam. Good evening to one and all present here for the online webinar on entrepreneur skills and business development. Myself, Dr. Manoj Makwana, member of Department of Accountancy and Commerce Association, take the opportunity to introduce today's chief guest speaker, Dr. Pallavi Shah Madam. Dr. Pallavi Shah Madam is working with NKT College, Thane, as an assistant professor and recognized PG teacher in Department of Accountancy, Department of Commerce. She is also a director of Wings Military and Adventure Training. Manoj sir, you are not audible. Audible, madam? Yes, sir. Now you are. Okay. Thank you, madam. Okay, sorry for the disturbance. She is also a director of the Wings Military and Adventure Training Organization, which provides the military training and adventure training to the students of schools of Maharashtra. Madam has a 22 years teaching experience in the field of education and guidance. Madam has also completed her BCom, MCom, MBA and PhD degree from the Mumbai University. Presently, Madam is a recognized research guide in JJTU University in Rajasthan. Madam actively participated in various social programs and also active member of the various social organizations, NGOs and foundations such as donation raised for the Vanvasi Vikas Mandal by organizing Sahi Re Sahi Marathi drama at Kalyan. Pallavi Madam is a founder member of MED Khandayat Yuva Mandal Dombivli, active member of Sitij group, which is working for the social issues of Dombivli, also active member of the Akshara NGO, which works for the women empowerment. Okay, Madam has participated and presented more than 50 research papers in the various seminars, workshops, conferences at national, state and international level. Recently, Pallavi Madam is awarded with the Freedom Fighter Led Dattaji Tamne Best Teacher Award of 2019-20. Now I request Dr. Pallavi Shah Madam to enlighten our students with her vast experience and the knowledge. Thank you, madam. Thank you, Manoj sir. Thank you so much. And we now know after reading the bio data, I am very sure that it is a brief reading that Dr. Manoj has done. And she's a very eminent personality.
very enthusiastic, a close friend again, known for so many years. So I request, madam, I welcome on my personal behalf also, and request you to start with your session, madam. All yours. Madam, you are not audible. Madam. Hello, madam, you're not audible. Hello, madam. Still, you are not audible.
Yes, I had called madam. She is trying with another laptop. Otherwise, she will join with her mobile. If not, so please have some patience. Okay, we'll wait for some 1 or 2 minutes. Rupali madam, Vidhiti just admit her to that mobile. She, our guest is now joining. Add the name Vidhiti. Rupali madam, are you there? Hello, yes madam. Please admit Vibhuti. Hello, am I audible now? Yes madam. Okay, so on laptop I can't join. So I request someone to please take Viditi. She's trying to join from this laptop. Okay. I request host to take her in. Yes, yes, I have informed madam. She will be admitted. Okay. Okay, so till that moment I'll be starting. I've taken up too much time as when we are talking about business and entrepreneurship and its development, time is one of the very important aspects. So let's start with. Okay, I can't start my video here. Madam, please unmute yourself. Okay, I hope now I'm visible also and audible also, right? Yes, yes. So ultimately successful to start the session. Okay, once again, good evening to each and everyone over here. I thank you, IQC coordinator Kishori Bhagat Madam, Vice Principal Anuja Bapat Madam, and Principal Dr. Jyoti Pohane Madam. Thank you everyone. Congratulations Manoj sir for completing your PhD. That's a great thing. And with this, yes, thank you for selecting me, giving me this opportunity to share my thoughts with your students. So welcome all the students for this particular. Actually, let me tell you why I'm apt. See, they told about 22 years of experience, my business, but leaving all these things, a very important thing which I would like to say, okay, and that is when it is say a medium scale business enterprise,
obviously the equitable distribution is too high. Means it's always been that major crunch of our earning that goes to everyone. Say for example, if you do understand, say the one person who has been selling idli, dosa at Phadke Road, as you all know very well. So whatever income, suppose he is getting 10 rupees as a profit. 7 rupees he has been spending for the salaries, then whatever number of rickshaw, auto wala, or say some other employees, and for raw material, everything. So I'm talking, say after profit also, means after net profit also, 7 rupees will go to all his people around him. Maybe wo auto rickshaw wala rahega, ya fir you can say train mein se raw material laya, uska rahega, kuch bhi ho. To other factors ko jo distribution hota hai, wo jyada high hota hai, and that is how I can able to tell that वही अगर इफ यू कंपेयर दैट इफ यू आर गोइंग टू से फाइव स्टार होटल ताज में जाके आपने बैठे और एक इडली सांभर खाया 500 रुपीज यू आर गिविंग अप सो द मेजर चंक ऑफ द प्रॉफिट विल डायरेक्टली गो टू द दैट पर्टिकुलर ताज होटल सो जो छोटे बिजनेसेस होते हैं ऑब्वियसली दे गिव लॉट टू अदर्स एंड दैट इज वाई लर्निंग फ्रॉम देम देयर एक्सपीरियंसेस दैट मैटर्स लॉट एंड दैट इज वाई आई एम हियर विथ ऑल ऑफ यू. Thank you once again, and we are going to talk about entrepreneurship. For that, I need my PPT. I'm just trying to see that whether I can able to share the same. I hope Vidit is sharing the same, so that I can start. See, हम लोग ये सारी बातें कर रहे हैं और चार दिन में हुआ क्या है? There is a net worth of 13 lakh crores of Reliance, which has increased in just 4 days to that of 16 lakh crores. Itna unka net worth badh gaya hai, and stock market has been booming like anything, and that is where I can say yes, the things are going on well in the market. And we are talking about COVID pandemic, and we are saying that there is less opportunities and the business are being dumped and they are closing down. अरे यार ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है. एक्चुअली ये हो रहा है, जिसको अपॉर्चुनिटी देखनी है वो देख रहे हैं और वो आगे बढ़ रहे हैं. तो आज इसी मैटर पे हम बात करने वाले हैं, बिजनेस की मैटर में बात करने वाले हैं. जस्ट गिव मी वन सेकेंड सो दैट आई विल शेयर माई पीपीटी टू ऑल ऑफ यू. आई कैन शेयर द स्क्रीन, जस्ट गिव मी अ सेकेंड सो दैट आई कैन शेयर द स्क्रीन टू ऑल ऑफ यू. PPT ही तो ना आता फॉर्मेट म्हणजे त्याच्यात नाही उघडत आहे.
process. I think some technical problem is being faced. So there is a technical issue, but we are trying to resolve it within a second. I'll be resolving it. Don't worry. Okay. Yeah, can everyone able to see my PPT now? Yes, madam. Yeah. So here is the PPT and let's start with the things. This is what we are going to discuss. Startup India, what is going on recently, why it is failing, patents filed, learning from money heist, stories, my success stories, business development process and some tips. Okay, so let's see, let's start. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. This is what Churchill has told. And you know what does the meaning of this is? What you need is nothing called as nothing but courage. If you have a courage, you can easily go ahead. See, the life is all about the experiences. There is a roller coaster ride. Sometimes you may get a success, sometimes you may get a failure. It's your work. That is, you have just need to continue. But continue with what? Continue with the courage. That's what is being needed. Okay, so here is the introduction. You know, here, IBM Institute for Business Value, Oxford Economics, this is that 90% of India startup fails in first 5 years. You know why? 5 years, पहले 5 साल में ही बहुत सारे businesses जो है, startup businesses जो है, वो बंद हो जाते हैं. 90% is too high number. What is the reason behind it? The basic reason which I found, that is the lack of innovation. The lack of actual innovation. You know, recently एक Forbes का list release हुआ. उसमें first 25 companies का नाम है पूरे world का. उसमें हमारी इंडिया से सिर्फ एक ही कंपनी थी, वो है एशियन पेंट्स. ओके, सो इट मींस दैट एक जो रियल एग्जैक्ट इनोवेशन चाहिए वो है ही नहीं. आप बोलोगे ऐसे कैसे बोल सकते हो, तो मैं आपको एग्जांपल देती हूँ. व्हाट वी ट्राई टू डू, वी ऑलवेज ट्राई टू गो फॉर कॉपी. तो हम कॉपी करने की कोशिश करते हैं. जैसे कि उबेर आया तो उसको हमने ये दे दिया रिप्लेसमेंट. ओला आ गया. ओके, एयरबैग था तो उसके बदले में ओयो हम लोग ने लॉन्च किया. सक्सेसफुल है, ऐसे नहीं बोल रही हूँ नहीं सक्सेसफुल है. बट व्हाट वी हैव गॉन फॉर इज दैट इट वाज एग्जैक्ट से इनोवेशन. अमेजोन था, वी ब्रॉट अ फ्लिपकार्ट. स्पॉटिफाई था, वी ब्रॉट गाना.com. दैट इज वेयर समथिंग विच वी नीड टू लर्न, कि जो एग्जैक्ट इनोवेशन है वही हमें सर्वाइव करने के लिए हेल्प करता है. अगर हम बिजनेस की बात बोलते हैं, अगर आपको लॉन्ग टर्म तक खेलना है और आपको पीच में सर्वाइव होके रहना है तो अपॉर्चुनिटीज आएगी, बॉल तो आते रहेंगे. आपका काम है प्रॉपर अपॉर्चुनिटी को ढूंढते हुए सिक्स मारना. और जब तक ये आप नहीं करते हो आप सर्वाइव नहीं हो सकते हो. कॉपी करते हुए आप लॉन्ग टर्म तक नहीं जा सकते. ओके, बेसिकली मेरे हिसाब से जो स्टार्टअप या जो भी बिजनेसेस फेल होते हैं उसका पहला रीजन है हम कॉपी करते हैं. हमारा एग्जैक्ट इनोवेटिव आइडिया नहीं होता है. किसी का कॉपी करके हम लोग ट्राई करते हैं कि मार्केट में रहे. देन सेकंड व्हिच आई कैन से दैट इज टेक्नोलॉजिकल नॉलेज जो हमें बहुत होना चाहिए. जैसे कि आपने पता नहीं आप लोग थोड़ा पढ़ते हैं कि नहीं, ऑल द माय स्टूडेंट्स, तो होता कि रिसेंटली ये हुआ बायजू ऐप सबको पता है. शाहरुख खान बहुत अच्छे से एडवर्टाइज करता है एंड एवरीबडी नोज. इंस्टाग्राम पे जाओ बायजू दिखता है, सब जगह पे दिखता है. तो उन्होंने वेरी रिसेंटली व्हाइट जेट को ले लिया. व्हाइट जेट कोडिंग कंपनी है और कोडिंग मार्केट में इतना चल रहा है. 5-5, 6-6 साल के स्टूडेंट्स को कोडिंग सिखाया जाता है और वो इतनी बड़ी जायंट कंपनी हो रही थी तो पूरा बायजू ने उसको उठा लिया. वही आकाश को, आई थिंक आकाश इज ऑल्सो वेरी वेल नोन नेम एज फार एज द क्लासेस आर कंसर्न, उसको भी बायजू ने उठा लिया. वॉट एग्जैक्टली गोइंग ऑन, उनको पता है कि आज के दौर में ऑनलाइन इज अ बेस्ट प्लेटफॉर्म. सी वी आर ट्राइंग टू कनेक्ट ईच अदर. यस, टेक्निकल एरर्स आते हैं बट एक्चुअली स्पीकिंग अगर आप बात को समझो तो आज के डेट में अगर मार्केट में कुछ चल रहा है, बूम जो चल रहा है, वो जो कौन सी इंडस्ट्री है, तो 3 बेसिक इंडस्ट्रीज की बूम बहुत चल रही है. एक तो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म,
एक तो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, दूसरा है होटल इंडस्ट्रीज, ओके फूड एंड होटल इंडस्ट्रीज बहुत बूम है. एंड मुझे तीसरा कहने की जरूरत नहीं, आप सबको पता है हॉस्पिटल फार्मास्यूटिकल कंपनीज दे आर ग्रोइंग लाइक एनीथिंग. ओके एंड अभी जो रिसेंटली पता चला है उसमें ऑटोमोबाइल सेक्टर्स, आई थिंक आप सबको पता होगा कि ओला हैज लॉन्च इलेक्ट्रिक स्कूटर, शायद सबको पता है, जिसमें से म्यूजिक भी है, जिसमें चार्जिंग पॉइंट भी है, जिसमें नेविगेशन भी है, रिवर्स गियर भी डाल दिया उन्होंने, क्या क्या नहीं किया. इलेक्ट्रिक स्कूटर ओला ने लाया है और कोई मार्केट में एक शॉप नहीं, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं, कोई डीलर नहीं, डायरेक्टली टू द कस्टमर. देखो क्या चल रहा है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इज बूमिंग. What we all are doing, मैंने अभी बताया आपको, चार दिन हम लोग अभी 15-20 मिनट हमारा टेक्निकल एरर में मेरे एंड से ये से स्लाइड स्टार्ट नहीं हो रहा था, उसमें गए. देन वी आर टॉकिंग अबाउट इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ ईच एंड एवरी थिंग. इन सब में रिलायंस दे हैव रीच, वो मार्केट में कहीं से कहीं पहुँच गए, शेयर मार्केट बूम हो गया उनके वजह से. एंड दैट इज वेयर वी हैव टू अंडरस्टैंड कि अगर बिजनेस सच में आपको करना है, कितने लोगों को, आप में से कितने लोगों को सच में बिजनेस करना है. आई जस्ट वॉन्ट टू नो कितने है जो सच में इंटरेस्टेड है. आज जो भी है 50 स्टूडेंट्स मैं देख रही हूँ, 50 है तो उसमें से 45 तो स्टूडेंट्स रहेंगे ही. ये एक उमेश ने किया है, तरवीन ने किया है, हैंड रेज किया है, यस अक्रम ने भी किया है, या मोनिका भावेश हैज आल्सो रेज देयर हैंड, सरिया हैज आल्सो रेज. इट मींस दैट यस यू आर जेन्युइनली इंटरेस्टेड एंड यू आर इंटरेस्टेड टू नो हाउ टू गो अहेड. तो आपको बात, अगर मैंने इनिशियल कुछ बातें की तो मैंने आपको बताया, देखो बहुत पॉइंट वाइज मैं बताने की कोशिश, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि यस आर्या आई अंडरस्टूड दैट यू हैव आल्सो रेज द हैंड. मैंने आपको बहुत स्टार्टिंग में ये बात बता दी के इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से होता है, तो बहुत लोगों का बिजनेस और बढ़ता है बिकॉज ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, ना के बिग इंडस्ट्रीज. सो इसका मतलब है यू नीड टू स्टार्ट विथ स्मॉल. ओके उसके बाद मैंने बात की के सी हाउ रिलायंस इज ग्रोइंग लाइक एनीथिंग एंड स्टिल आई टोल्ड ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इज बूमिंग. इट मीन्स अगर आप थोड़ी थोड़ी बातें समझने की कोशिश करते हो, आपके लिए मार्केट में बिजनेस है, अपॉर्चुनिटीज है. हमें समझना जरूरी है, हमें सीखना जरूरी है, हमें अंडरस्टैंड करना जरूरी है. हमारे पास नॉलेज नहीं है, एग्जैक्ट नॉलेज नहीं है. ऐसे मोदी जी बोल रहे हैं आत्मनिर्भर बनो, आत्मनिर्भर बनो. आत्मनिर्भर के लिए उन्होंने स्टार्टअप के कितने सारे स्कीम्स लाए, कितने स्कीम हमें पता है, हमें कॉलेज में क्या पढ़ाया जा रहा है, कितने लेक्चर हम अटेंड कर रहे हैं, उसमें से गूगल से कितने हेल्प लेके हम एग्जाम दे रहे हैं, ये सब हम सबको पता है. लेकिन फिर भी देर इज सो मच ऑफ नॉलेज अवेलेबल बिकॉज ऑफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म. सो मेनी फ्री लेक्चर्स आर अवेलेबल. इफ यू कैन यूटिलाइज इट, आई थिंक यू कैन बी यू विल गेट अ गुड सक्सेस पाथ फॉर यूर बिजनेस. ओके गोइंग अहेड फॉर द सेम, दैट इज सी लेट सी अबाउट दिस ऑल्सो. ये मैंने 1920 का डेटा निकाला है पेटेंट्स का, पेटेंट फाइल्ड. तो इंडिया ने कितने पेटेंट्स फाइल किए हैं, यू कैन सी दैट 23,527 इंडिया के पेटेंट्स फाइल्ड हुए. उसके अगेंस्ट में कोरिया के देखो 285,113 एंड चाइना के 452. दे आर लीडिंग 452,804. सिर्फ एक साल की बात चल रही है. एंड द सिक्स्थ एंड द जापान इज इनटू 245,372. So, where are we standing? We are not filing the patents. आप बोल रहे हो कि मैडम बिजनेस की बात चल रही है, पेटेंट कहाँ से आया? अरे आपके बिजनेस के इनोवेटिव आइडियाज अगर ओरिजिनल है तो आप उसके पेटेंट्स लेंगे, और अगर आपने पेटेंट लिए तो आपको पूरे वर्ल्ड से पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे. इसका मतलब रियल चीज बिजनेस के बारे में समझनी है तो मैं सिर्फ और सिर्फ पहली बात यही कहूंगी, यू शुड हैव रियल आइडिया, रियल इनोवेशन. अगर वो है तो आप पेटेंट भी फाइल कर सकते हो. और जिस तरह से ये लोग कर रहे हैं, इस जिस तरह से चाइना आगे बढ़ रही है, आई थिंक बहुत जल्दी पूरी इकोनॉमी वर्ल्ड की उनके हाथ में चली जाएगी. और अगर मुझे ये बचानी है तो आई थिंक those 50-45 students are there in front of me, I request them that you enter into business. क्योंकि हमारे इसमें तो ऐसे कहावत है कि भाई जॉब नहीं करना चाहिए, आपको बिजनेस ही करना चाहिए. आप बिजनेस करके 10 फैमिलीज को रन कर सकते हो, 100 फैमिलीज को रन कर सकते हो, 1,00,000 फैमिलीज को रन कर सकते हो.
तो आप फैमिलीज को रन करो, और इसीलिए बहुत लोग बहुत सेटिस्फाइड होते हैं और बोलते हैं कि क्या करना है, पैसे क्या जरूरत है. पैसे की जरूरत इसलिए है, आई थिंक इट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड कि अगर मेरे पास होगा तो मैं दूसरों को दे सकती हूँ, तो दूसरों को देने के लिए मुझे कमाना होगा और मुझे सरप्लस कमाना होगा, और सरप्लस कमाने के लिए मुझे बिजनेस करना होगा, एंड दैट इज व्हाई वी नीड टू डू द बिजनेस. एंड विद दैट आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाई दिस स्लाइड हैज केम. आई रिक्वेस्ट फॉर द नेक्स्ट स्लाइड. एंड यस, हियर वी आर गोइंग टू सी द स्टोरी ऑफ वन यंग एंटरप्रेनर. लेट्स सी दैट. ऑल ऑफ यू आर रेडी? One, two, three, start. This is the story of Tilak Mehta, a 13-year-old entrepreneur, which I'm going to show you out. Just a second, I hope. Yeah, we are sharing it. I know it will take a time, but yes, we are doing it. No voice yet. Okay, if I can't show this voice, the voice, it's not possible. No problem. Just leave it. I'm just telling his story to all of you. He is Tilak Mehta, and he started his business at the age of 13.
इज स्टेइंग एट घाटकोपर, तो हमारे यहाँ का ही है ये. और इसने किया क्या है, ही स्टार्टेड वन फाइन डे हुआ ये था उसके साथ कि वो कहीं अपने चाचा के घर पे गया था और उसे कुछ बुक्स उसके घर पे रह गए थे, तो ही वॉन्टेड दैट बुक्स बैक फॉर हिज ओन स्टडीज. तो कुरियर से तो दो दिन लग जाते थे, तो करे क्या. तब भी उसने अपने टेरिस से देखा कि कुछ डब्बे वाले जो है, मुंबई के डब्बे वाले, वो जा रहे हैं. तो तब भी उसके दिमाग में ये आइडिया क्लिक हुआ कि अगर मैं ये डब्बे वाले जो दिन में कुछ लाख 1,13,000 या 14,000 जो डब्बे वाले हैं वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाते रहते हैं, अगर उनको मैं इन्वॉल्व करूँ इस स्कीम में तो ये बहुत बड़ा एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी है. उसने अपना आइडिया अपने पिताजी के साथ शेयर किया एंड देन उसने खुद उसके लिए काफ़ी सारा सर्वे किया. और ये सर्वे करने के बाद उसको समझ में आया कि अगर मैं उनके साथ टाइप करता हूँ तो बहुत इजीली उसी के उसी दिन में बहुत सारे पार्सल्स, गिफ्ट्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस इजीली जा सकते हैं. एंड उसने अपनी कंपनी का नाम दिया पेपर पार्सल, विच इज़ वन ऑफ द वेरी फेमस कंपनी नाउ. दिन के वो कुछ तो से 1,000 पैकेट्स आज के डेट में डिलीवर करते हैं विद द हेल्प ऑफ मुंबई डब्बा वाला. एंड to talk about it very specifically, उसने अपने चाचा को इसमें इन्वॉल्व किया. चाचा बैंक में थे, चाचा को इतना आइडिया पसंद आया तो उन्होंने अपना जॉब छोड़ दिया एंड इसकी कंपनी वो सीईओ हो गए. और ये बच्चा प्लानिंग बनाता है, स्ट्रेटजीज बनाता है, पॉलिसीज बनाता है, मीटिंग्स करता है, संडे को सारे काम करता है और यूजुअल डेज में खेलता भी है और स्कूल भी जाता है. अगर ऐसे हमारे इंडिया का कल है तो डेफिनेटली येस. दो मैंने स्टार्ट किया था कि पेटेंट्स बहुत कम है, या मैंने स्टार्ट किया था कि हमारे स्टार्टअप बहुत फेल होते हैं, फिर भी अगर मैं ये बात बताऊं आपको कि 13-year-old नया कंसेप्ट के साथ अगर मार्केट में है तो इसका मतलब यस, इंडिया हैज अ नाइस फ्यूचर. ओके, टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट पार्ट ऑफ इट, यस आई एम टॉकिंग अबाउट माई ओन स्टोरी विच आई विल नॉट बी कवरिंग मच, बट येस देर आर सेवरल थिंग्स विच आई वुड लाइक टू टेल. In 2012, we started the journey of Vamto. Basically, concept नया था कि जो school में बच्चे जाते हैं, देखो आपको कभी भी क्या सोचना है, मैं अपनी story इसलिए बता रही हूँ कि कहीं ना कहीं आप इसको relate करके समझो कि market में कैसे आना है और कैसे इस चीज़ों को business idea में ढालना है. तो the thing which has happened to me is, like I was seeing all the kids, they are going to the school and nowadays all the schools are AC with good infrastructure, PowerPoint presentation बताते हैं, उनके पास से projectors है और school के अंदर बैठा के रखते हैं, जितना भी कुछ activities है, drawing है, dance है, जो भी है, that is within the framework of the school. तो कहीं ना कहीं ये देख रहा था कि जो हमारे पुराने कंसेप्ट हैं, जैसे कि से गोइंग इन द फील्ड, एंड बच्चा जब फील्ड में रहता है तो बहुत ज़्यादा उसकी इम्यूनिटी बढ़ती है एंड एट द सेम टाइम ही इज़ एबल टू बी अ परफेक्ट पर्सनालिटी, वो एक अच्छा लीडर बन सकता है, लेकिन उसके लिए उसको स्किल फील्ड की सीखना ज़रूरी है. तो मैंने ये सोचा कि इसका मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे एक स्कोप है, एक गैप है मार्केट में, कि ये बच्चे जो है वो एसी से बाहर निकल के फील्ड की तरफ आ सकते हैं और उनको एक अच्छी पर्सनालिटी में ढाला जा सकता है. ये मैं करने के लिए, ये मेरा सोच था, बट ये आइडिया होके काफी था क्या, व्हाई पीपल विल एक्सेप्ट माय आइडिया, हु एम आई फॉर देम. सो देर वॉज अ नीड ऑफ अ टीम, देर वॉज अ नीड ऑफ अ पीपल. There was a need that I have to go for some certain analysis. I have to understand whether this particular idea of mine is feasible or not. तो मैंने क्या किया, टेस्ट मार्केटिंग कर लिया. मैंने एक 7 days का एक कैंप रख दिया जिसमें सारे एडवेंचर एक्टिविटीज को मैंने कवर किया. अभी आप सोचते रहेंगे, मैडम आप तो कॉलेज में पढ़ाते हो फिर ये एडवेंचर का. सी यू शुड बी, वेन एवर इट्स अ क्वेश्चन ऑफ बिजनेस, यू शुड बी ऑलवेज पैशनेट अबाउट द थिंग्स वॉट यू आर गोइंग टू डू. एंड अगर आपका लाइकिंग है तो ही आप उसमें परस्यू कर सकते हो. तो जैसे इनोवेशन की बात की, वैसे मैं सेकेंड बात आपको दोहरा रही हूँ और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, दैट इज यू शुड बी पैशनेट अबाउट समथिंग. सो obviously adventure and trekking my passion, so बहुत साल से है. तो उसी में मैंने सोचा कि चलो इसी से related एक 7 days का camp रखा. And to my surprise, in that year of 2012, 163 students were enrolled. On the day of valedictory, 500 parents were came.
All corporators have came, 4 or 5 corporators have came. They told me that you are been doing this particular thing in a very great manner and we want you to carry on with the things. इसके बाद की जर्नी इट्स बीन वेरी इजी. टेस्ट मार्केटिंग हो गया था, 200 स्टूडेंट का सर्वे हमारे पास था, 500 पेरेंट्स का रिजल्ट हमारे पास था. इसके बाद मुझे करना क्या था, मैंने मेरा जो कोर्स बनाया हुआ था जो 3 साल का था वो ले लेके मैंने सारे स्कूल्स को अप्रोच करना स्टार्ट किया. सी इट्स ऑलवेज बीन दैट नोबडी विल से एक्सेप्ट यूर आइडिया इमिजिएटली. बहुत ना सुनना पड़ता है तब जाके आपको कुछ हाँ मिलते हैं. तो फिर हमने मेरे पार्टनर जो है मेरी एडवाइजरी कमेटी में एक्स मिलिट्री ऑफिसर्स भी हैं, तो हम लोग ने सबने मिलके अलग अलग स्कूल को अप्रोच किया. टोम्बिली से शुरुआत की थी एंड आई कैन टेल यू आउट वेरी वेरी प्राउडली दैट हमने शुरुआत करते करते इतना हो गया कि 9 साल में वी हैव अ 20 स्कूल टाइप अक्रॉस मुंबई से, नॉट ओनली मुंबई सबअर्ब, इवन टू द वेस्टर्न मुंबई, इवन टू द गुजरात, इवन टू द राजस्थान. तो वी हैव से स्प्रेडेड अवर विंग्स. हमारे ऑर्गेनाइजेशन का नाम विंग्स है, तो वी हैव स्प्रेडेड अवर विंग्स थ्रू आउट दिस वेरी लाइक बिफोर कोविड वी आर बीन प्लानिंग फॉर केरला ऑल्सो. सो लाइक दैट वी स्टार्टेड एंड 9 साल में मेरे जो टोटल सक्सेस अगर मैं कहूँ तो मोर देन 10,000 स्टूडेंट्स को हम लोग ने ट्रेंड किया. उसमें से काफ़ी 4 नेशनल शूटर बन गए. ओके, 4 नेशनल शूटर, कुछ 5-6 स्टूडेंट्स दे आर इनटू मिलिट्री स्कूल्स, कुछ स्टूडेंट्स जो है दे आर से दे हैव बीन गॉन फॉर एनडीए एग्जाम्स एंड क्लियर करके नाउ दे आर इनटू मिलिट्री आल्सो. सो 9 साल में ये सब तो काफ़ी अच्छा था. बहुत सारे कैंप्स किए, एडवेंचर कैंप्स किए, मोर देन से 20 स्कूल के साथ अटैच किए. तो इफ़ यू अंडरस्टैंड, एक रेगुलराइजेशन ऑफ बिजनेस आ गया. 3 साल का कोर्स है, से किड्स दे आर एनरोलिंग एट 6th स्टैंडर्ड, 6, 7, 8. जब तक के 6th का स्टूडेंट 7th में जाएगा, 6th को नया बैच आएगा. तो स्कूल को भी एक रोटेशन मिल गया, स्कूल को भी एक सिलेबस मिल गया और स्कूल के सिलेबस के साथ हमने इसको इंटीग्रेट कर दिया. सो नाउ दे आर हैविंग बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, दे आर हैविंग बेस्ट ग्राउंड, दे आर हैविंग बेस्ट फैसिलिटीज एंड विद दैट वी आर मर्जिंग देम विद द फील्ड. सो एक कंप्लीट पर्सनैलिटी एक किड बन सकता है, ये सोचते हुए हमने उसमें एंट्री की एंड सी द रिजल्ट इज फैबुलस. या दैट इज ट्रू. अभी 1.5 ईयर, 1.5 साल से ना, सी ऑलवेज एक बिजनेस में आप उतरेंगे तो आपको बहुत सारे लिंकेजेस मिलते जाते हैं एंड ऑटोमेटिकली आपका बिजनेस बढ़ता है. दैट वॉज अ टाइम, पहले 2 साल में ऐसा हुआ आई हैव टू स्पेंड फ्रॉम माई ओन पॉकेट. 2-3 साल तक यही चलता रहा, आई एम स्पेंडिंग फ्रॉम माई ओन पॉकेट. तो मैंने सोचा अभी क्या करें कि ये पैसे डालना बंद हो जाए और कुछ नहीं चाहिए, तो क्या करना है. सो आई अंडरस्टूड देर इज वन मोर गैप इन द मार्केट. और वो गैप था कि काफ़ी सारी टूर्स कंपनी थी जो कॉलेजेस की इंडस्ट्रियल विजिट्स लेके जाती थी और एक्चुअली स्पीकिंग यूनिवर्सिटी का ऑब्जेक्टिव तो कुछ और ही था, एंजॉयमेंट, एंटरटेनमेंट. ये छोटा ऑब्जेक्टिव था, बड़ा ऑब्जेक्टिव क्या था, टू गिव देम अ गुड नॉलेज. तो हमने काफ़ी सारे कंपनीज के साथ टाइप किया, बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज के साथ टाइप करके वी एंटर्ड इन टू इंडस्ट्रियल विजिट्स. तो हमारे जो एम्प्लॉयज थे उनको हमको बहुत अच्छा काम दे दिया, जो वीकली थ्राइस स्कूल में जाते थे बाकी के 3 दिन में हम उनको अभी इस पे भेजते थे, तो उनको भी फुल फ्लेज सैलरी मिल गई एंड दैट इज हाउ कॉस्ट कवरिंग हम लोग ने कर दिया. एंड नाउ इंडस्ट्रियल विजिट्स इज आल्सो रनिंग. तो इंडस्ट्रियल विजिट में भी हमने कितने इंडस्ट्रियल विजिट, मतलब ये जो मैंने काउंट लिखा है वो कम ही होगा शायद. तो वी एंटर्ड इन टू दैट बिजनेस सेगमेंट ऑल्सो. तो आपको गैप्स ढूंढना है, सेगमेंट ढूंढना है और उसको सॉल्व करते जाना है. तो आई थिंक बिजनेस में हम आगे बढ़ सकते हैं. तो आई टोल्ड यू दैट टू से थिंग्स. यस, 1.5 साल से ना आईवी जा रही है ना कोई मिलिट्री का कैंप चल रहा है. तो देन व्हाट वी आर डूइंग, वी आर ट्राइंग सो मेनी अदर थिंग्स. ओके, एंड व्हाट आई विल नॉट टेल टिल द मोमेंट आई एम नॉट रीचिंग टू दैट से पर्टिकुलर पीक ऑफ दैट पर्टिकुलर बिजनेस. बट यस, 2-4 और बिजनेसेस भी चल रहे हैं. उसके साथ साथ यस, मैंने YouTube का व्लॉगर होना स्टार्ट कर दिया बिकॉज आई अंडरस्टूड कि अगर मैं यंग जनरेशन तक पहुंचना चाहती हूं तो द बेस्ट वे इज टू गो थ्रू YouTube. सो मैंने YouTube के वीडियोस स्टार्ट कर दिए बनाने और उसमें भी एक अच्छा ऑब्जेक्टिव रखा, माय स्टूडेंट्स देयर इंटरव्यू. दैट्स व्हाट आई हैव स्टार्टेड. टीचर का कोई ऐसा
चैनल जिसमें वो अपने स्टूडेंट्स के पास जा रहे हैं, ये था नहीं. तो विद दैट आइडिया आई स्टार्टेड विद दैट, एंड बहुत सारे इंटरव्यूज चल रहे हैं, एंड इवन ट्रेकर तो हम हैं ही, तो वो भी मैंने ऐड कर दिया. सो अब यू डेफिनेटली चेक आउट माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर पल्लवी शाह चैनल. सो डेफिनेटली यू विल कम टू नो कि हम मैं वहाँ पे क्या करती हूँ. ओके, सो दैट इज वन थिंग. तो मैंने ये अपनी सक्सेस स्टोरी बताई, बहुत छोटी है, बट येस आई एम सेटिस्फाइड बिकॉज एजुकेशन फील्ड एंड इसको पैशन को मिक्स करते हुए वी रीच टू दैट पर्टिकुलर सेगमेंट. ओके, गोइंग अहेड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द थिंग विच इज यू आर इंटरेस्टेड. मेरी स्टोरी एक मेरी स्टोरी है. अभी आपकी स्टोरी बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपके सामने है हाउ टू स्टार्ट ए बिजनेस. अगर आप सबको बिजनेस स्टार्ट करना है, स्पेसिफिकली मैं पहली बात आपको बोल देती हूँ, ये जो मैं पहले स्लाइड से आपको बता रही हूँ, दैट इज यू हैव टू गो विद अ रियल इनोवेशन. आपको रियल इनोवेशन के साथ जाना है. आपको ये सोचना है, देखो कोई भी पर्सन बिजनेस करता है वो क्या सोचता है, मैं बिजनेस करूंगा तो मुझे पैसे मिलेंगे, मुझे बहुत सारे, वंस आई विल गेट लॉट ऑफ मनी आई विल बी हैविंग मोर प्रॉफिट, फिर मैं ये नया इनोवेशन करूंगा. ऐसा नहीं होता है बिजनेस में. आपको सोचना है कस्टमर के बारे में. कस्टमर आप कैसे कमाओगे ये आपको नहीं देखना है, आपको ये देखना है कि हाउ यूअर कस्टमर विल अर्न. Okay, what is his money making model, that you have to find out. How he will be getting profitability, how he will be having more liquidity, how he will be having more growth, how he will be having, or he or she or whatever, that particular customer, how he is going to have that productivity, and how he'll be getting a gross margin ratio, and how his revenue will increase. Jab aap unke bare mein sochte ho, by default aapka business badhne wala hai. So, आपका जो मनी है, आपका जो प्रॉफिट है, वो बाय प्रोडक्ट है. ओके, आपका बिजनेस आपका बाय प्रोडक्ट होगा मनी मेकिंग के लिए. लेकिन आपने अगर कस्टमर का, सामने वाले का मनी मेकिंग सोचा, तो ऑब्वियसली यू विल बी गोइंग टू अर्न लॉट इनटू दैट. दैट इज व्हाट आई वांट टू से. तो मेरा तो स्टार्ट करने के लिए, अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है, मेरा तो दो ही चीज है जो मुझे कहना है. वो क्या है, रियल इनोवेशन होना चाहिए, रियल आइडिया होना चाहिए, और दूसरा सोचो सामने वाला पैसे कैसे कमाएगा, सामने वाला सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगा, सामने वाले को क्या बेनिफिट मिलेगा. अगर उसको बेनिफिट मिलेगा तब भी वो आपके लिए सोचेगा, नहीं तो आपके लिए क्यों सोचे. मैं ये लेके अगर बोलूं ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, लो लो, व्हाई ही विल, आपने अच्छा प्रोडक्ट बनाया आपके पास रखो. मेरा अच्छा प्रोडक्ट मेरे पास ही रहेगा जब तक वो आपके काम का नहीं है. तो यू हैव टू थिंक अबाउट सोशल वेलफेयर, यू हैव टू थिंक अबाउट सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स ऑफ द पीपल, एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड कि हाउ दे आर गोइंग टू मेक मनी आउट ऑफ योर प्रोडक्ट. देन ओनली यू विल सर्वाइव, यू विल ग्रो, एंड यू विल गो अहेड. ओके, सो गोइंग अहेड एंड ग्रोइंग अहेड इज पॉसिबल ओनली वेन यू आर हैविंग दिस टू थिंग्स इन योर माइंड. ओके, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. This is a very simple thing which I think everybody knows. आप सब लोग अगर SY में हो तो आपको सबको पता है कि बिजनेस स्टार्ट करने के लिए अपने कुछ प्रोसेस होते हैं. तो ये रोड मैप है आपके लिए सामने सक्सेस का. फाइंड द गैप, मैंने अभी आपको गैप बताया, समझाया प्रॉपरली, मैंने आपको समझाया कि गैप किसको कहते हैं. मार्केट में गैप्स है. अगर आपको चाहे तो मैं और एक एग्जाम्पल देती हूँ. बहुत अच्छा एक वर्ड है, मालवणी वर्ड है शायद, येताओ. येताओ इज अ मालवाड़ी वर्ड विच मीन्स दैट आ रहे हो क्या. ओके, आर यू कमिंग. सो येताओ नाम का ऐप निकला है मार्केट में. बहुत सही ऐप है, बहुत यंग पर्सन ने स्टार्ट किया हुआ ऐप है. विच मीन्स वॉट, कि अगर आप कहीं एक जगह से दूसरी जगह जाना चाहते हैं, तो अगर आप ऑटो से जा रहे हो तो आप ऐप में चेक कर सकते हो कि और कितने लोग जो है वो वही सेम डेस्टिनेशन पे जा रहे हैं. तो यू कैन कंबाइन देम, यू कैन ब्रिंग देम ऑल टुगेदर, यू कैन शेयर द ऑटो, यू कैन शेयर द टैक्सी, एंड दैट इज हाउ यू कैन सेव द मनी, यू कैन सेव द पोल्यूशन. सो देयर विल बी लेस पोल्यूशन, ट्रैफिक कम हो जाएगी, इतने सारे अच्छे बेनिफिट के साथ. देखो ये फायदा किसका हुआ, फायदा सामने वाले का, फायदा किसका है, कस्टमर का है. और वही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ. फायदा जब भी कस्टमर का होगा तब भी आपका बिजनेस रन करेगा. यहाँ पे येताओ ऐप से फायदा कस्टमर को होने वाला है, तो वो डाउनलोड करेंगे क्योंकि मेरा फायदा है. तो गैप ढूंढो, जब आप गैप ढूंढोगे तो डेफिनेटली यू कैन एबल टू अंडरस्टैंड. नो द प्रॉब्लम्स, मार्केट में प्रॉब्लम्स क्या क्या है, सारे लिस्ट ऑफ प्रॉब्लम्स. लोग बोलते हैं अरे ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, वो, अरे जितने प्रॉब्लम है उतनी अपॉर्चुनिटी है. तो आपको सिर्फ क्या करना है, लिस्ट ऑफ प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट करना है. जस्ट फाइंड आउट द लिस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स एंड अकॉर्डिंगली यू कैन गो अहेड, यू कैन जस्ट गो फॉर ट्राई,
टेस्ट मार्केटिंग, उसके बाद जब आपको प्रॉब्लम पता चल गया सॉल्यूशन के साथ छोटा छोटा स्टेप लो, बेबी स्टेप लो, बेबी स्टेप से आप बिजनेस करना है। आप सोचते हो मैं डायरेक्टली बड़ा बिजनेस कर दूं, कोई बड़ा बिजनेस नाम की चीज नहीं होती है, कहीं पे भी नहीं होती है। तो आपको अगर बिजनेस करना है पहले छोटे छोटे बेबी बेबी स्टेप से आपको स्टार्ट करना है। पहला टेस्ट मार्केटिंग करो, रिजल्ट देखो, अगर विजिबल रिजल्ट है, अगर आपको लगता है यस पीपल आर लाइकिंग इट, देन चेक द फाइनेंशियल विजिबिलिटी ऑफ इट। मैं अगर पूछती हूँ ना स्टूडेंट्स को कि आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बिजनेस के लिए, तो सब स्टूडेंट्स आंसर क्या देते हैं, मनी। बिल्कुल नहीं, मनी बिल्कुल नहीं चाहिए बिजनेस करने के लिए। आपको सिर्फ चाहिए कि आपका प्रोजेक्ट का वायबिलिटी हो, इनोवेशन हो, गैप अच्छा हो, प्रॉब्लम अच्छे से डिफाइन किया गया हो। आप ये लेके जाओ कोई भी बैंक में, कोई भी आत्मनिर्भर स्कीम हो, कोई स्टार्टअप स्कीम हो, कोई वुमेन रिलेटेड स्कीम हो, उसको जाके अप्लाई करो, यू विल बी गेटिंग द लोन। दैट टू विद द सब्सिडी यू आर गेटिंग द लोन। इतने सारे है, प्राइम मिनिस्टर योजना है, रोजगार योजना है, आप जाओ बैंक में और उसके अंडर अप्लाई करो, यू विल बी गेटिंग अ लोन ऑफ 10 लाख। ओके, और उसमें से आपको भरना कितना है, सिर्फ 7 लाख भरना है, 7.5 लाख भरना है, 2.5 लाख का प्योर सब्सिडी आपको मिल सकता है। लेकिन आपके पास प्रोजेक्ट रेडी होना चाहिए, प्रोजेक्ट रिपोर्ट रेडी होना चाहिए कि मैं इतने पैसे, मतलब विद इन्वेस्टमेंट ऑफ दिस हाउ मच आई एम गोइंग टू अर्न। इफ योर प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज परफेक्ट, आपकी फाइनेंशियल वायबिलिटी अगर दिखती है, तो एनीबडी विल गिव यू आउट लोन। पैसे की जरूरत नहीं होती बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, ये आपके दिमाग से निकाल दो। अगर आप सोचते हो मैं गरीब हूँ, मैं बिजनेस कैसे स्टार्ट करूँ, मैं अभी रिसेंटली बोलती हूँ, मेरा FY का स्टूडेंट है, ओके, उसका खुद का एक उसने बिजनेस स्टार्ट किया है, इससे रद्दी लेता है, रद्दी लेके वो बेचता है, तो हम लोग ने उसको एक नेक्स्ट लेवल पे, सी आई ट्रेन्ड देम, सो आई टोल्ड हिम दैट आई विल ब्रिंग यू टू माय यूट्यूब चैनल, वी विल सी टू इट दैट बिग कॉम्प्लेक्सेस वी आर बीन अप्रोचिंग, एंड फिर आपको बहुत सारे इजीली मिल जाएगा एंड यू कैन इजीली गो अहेड विद द बिजनेस। स्केलेबिलिटी ऑफ द बिजनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको मास स्केल पे बिजनेस करना है, बेबी स्टेप्स एंड स्केल शुड बी हाई। अगर ऐसा किया तो डेफिनेटली यू कैन एबल टू एंटर इन टू अ मार्केट वेरी वेल। फिर आप मार्केट में इंट्रोड्यूस कर दो आपका प्रोडक्ट। जब आप इंट्रोड्यूस करते हो, वेट फॉर सम डेज, 3-4 महीने तक रुकना है, देखना है आपका प्रोडक्ट ले रहे कि नहीं लोग। आप अगर वो ले रहे हैं तो येस देर विल बी डेफिनेटली अ गुड रिजल्ट यू आर गेटिंग, एंड इफ नॉट नेवर से फेड अवे, सी नेवर फेड अप विद द फेल्यूर्स, इट्स ओके, यू हैव टू ट्राई अगेन, यू हैव टू मॉडिफाई द स्कीम्स एंड यू कैन ग्रो अहेड। अगर यही आइडिया से अगर आप जाते हो तो आपका सक्सेस डेफिनेट डेफिनेट है। यस, सो 3 key points है, इसलिए मैंने इसको वापस बनाया है और आपके सामने है। वो एक है फिजिबिलिटी एनालिसिस जो बहुत बहुत जरूरी है, गैप ढूंढना, आइडिया जनरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर एक्चुअल एंट्री इन द मार्केट। बहुत मेहनत करनी पड़ती है, ऐसे ही नहीं होता है, लोगों तक पहुंचना पड़ता है, एंड आफ्टर दैट ओनली यू कैन एबल टू गेट द रिजल्ट। यस यस, आई थिंक मनी हाइस्ट कितने लोगों ने देखा, आप जरा रेज करो हैंड, कितने लोगों ने मनी हाइस्ट देख लिया। There are several students, those who have, yes, Umesh ने बोल दिया, हाँ मैंने देख लिया है। There are several students, एक ही दिन में जैसे ही आया उसी दिन, Netflix नहीं था तो भी किसी से लेके लिंक फिर स्टार्ट करके एक ही दिन में 5 episodes देख लिए हैं। ऐसे बहुत सारे रहेंगे। मनी हाइस्ट इज वर्ल्ड वाइड काफी फेमस है, तो काफी लोगों ने यहाँ पे देखा ऐसा बोल रहे हैं। क्या लर्निंग थी उससे, आई थिंक उनकी जो लर्निंग है अगर हम वो समझ लेना तो हम लोग बिजनेस को समझ सकते हैं। देखो पहला मैंने लिखा है सेल्फ बिलीफ। आपने देखा प्रोफेसर हो के अंदर जाने वाले हो, बाहर बैठे हुए हो, कोई भी हो, सबका अपना एक बिलीफ है कि मैं कर सकता हूं, और वो सेल्फ बिलीफ आपको बिजनेस में रखना काफी जरूरी है। ऑलवेज रिमेम्बर मनी हाइस्ट में सब इतने प्रेशर, इतना कंटिन्यूस प्रेशर चल रहा है, फिर भी सब लोग क्या है, दे आर फोकस्ड, दे आर काम, दे आर पीसफुल। तो आप सबको बिजनेस में हर एवरी मोमेंट, एवरी डे डिसीजन मेकिंग, अप्स डाउन्स, प्रॉब्लम्स होने ही होने हैं, तो आपको क्या रहना है, काम रहना है, पीसफुल रहना है, आपको देखना है सॉल्यूशन क्या है और सॉल्यूशन के हिसाब से आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। यू शुड फोकस इन लाइफ, आपको ये याद रखना है कि आपका फोकस क्या होना चाहिए, लाइफ। ऑलवेज यू हैव टू थिंक बिजनेस मीन्स ये जो कंडीशन होगी, या आइदर आई विल बी सर्वाइव और आई विल बी आउट ऑफ द मार्केट। सो फोकस,
आपको आउट ऑफ द मार्केट नहीं जाना है, आपको जिंदा रहना है, तो आपको लाइफ पे फोकस करना है और जिंदा रहने पे फोकस करना है, सर्वाइवल ऑफ द मार्केट में फोकस करना है. अगर ये करते हो तो आप बच जाते हो और बचते आए. मनिया इसमें तो सब बार बचे, दो बार हो चुका है, अभी थर्ड में क्या होगा देखते हैं, बट यस दे हैव सर्वाइव्ड. एंटीसिपेशन वेरी इंपॉर्टेंट, क्या होने वाला है आपको समझना जरूरी है. यू हैव टू फोकस इन दैट वे के आज अपने मार्केट में ये प्रोडक्ट डाला, उसके बाद क्या होने वाला है, एक साल के बाद क्या होगा, दो साल के बाद क्या होगा. आपका एंटीसिपेशन, आपका विजन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, एंड कॉम्पिटिटर से, दुनिया से, सभी से एक स्टेप अहेड होना जरूरी है. अगर आप पीछे हो तो पीछे ही रह जाओगे, क्योंकि यहाँ तो चार चार दिन में मार्केट नहीं, एक एक दिन में नहीं, एक एक फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में मार्केट बदल रहा है, और तब तक अगर हमने कुछ नहीं किया तो हम तो पीछे ही है. स्टैंडिंग आउट डज नॉट मीन, स्टैंडिंग आउट एक्चुअली मीन्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, लेकिन अगर आपने स्टैंडिंग आउट किया ना तो आप लोगों से बाहर भी रह जाओगे और पीछे भी रह जाओगे. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड द मीनिंग वेरी प्रॉपरली. ऑलवेज वन स्टेप अहेड आपको रहना है, देन ओनली यू कैन एबल टू गो अहेड. तो ये हमारा मनी हाइस्ट का लर्निंग था. आई थिंक यही अगर हमने बिजनेस के लिए अप्लाई किया तो वी कैन एबल टू रॉक. ओके, आई होप एवरीबडी इज एंजॉइंग. Everybody is enjoying. Is that everybody is understanding? Yes, ma'am. Yes, yes. Thank you, thank you. Ek bhi awaaz bahut important hai. Agar 10 bhi sunenge aur ek ko bhi samajh mein aaya to mere liye to ye lecture ya ye session bahut bahut important ho jayega. Thank you so much for so many years. Dekho, maine ek simple sa ek slide rakha hai aap logo ke samne, jisme likha hai goal. Maine mera office India ke ye laga ke rakhna zaruri hota hai. Aap mera office इंडिया में, मुंबई में कहीं तो एक जगह पे है, और लेकिन मेरे गोल्स कहाँ हैं, पूरे वर्ल्ड में. तो आपको भी यही याद रखना है, स्टार्ट बेबी स्टेप होगा, स्केलेबिलिटी हाई होगा, गोल्स मच मोर हायर. ओके, दैट्स व्हाट आई वांट टू से एज फार एज द बिजनेस इज कंसर्न. आई होप, लेट मी रिव्यू ऑल द कंसेप्ट. मैंने आपको बात की, आपका मॉडल एकदम नया, ओरिजिनल, रियल होना जरूरी है. ओके, आपके कंसेप्ट काफी क्लियर बट नए होने जरूरी है, और आपका जो अप्रोच है मार्केट में वो नया होना चाहिए. अगर अभी आप मार्केट में आ रहे हो, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आना चाहते हो, या कहीं पे भी बिजनेस करना चाहते हो, याद रखना आज का डिजिटल मार्केट है, तो आपको इंस्टा, फेसबुक, व्हाट्सएप, बिजनेस व्हाट्सएप, ओके, अमेजोन, आपको बहुत डिजिटली प्रेजेंस आपका बना के रखना जरूरी है. आपका खुद का पोजीशनिंग, आपका खुद का ब्रांडिंग होना जरूरी है. स्टार्टिंग में मनोज सर ने, या किशोरी मैडम, या अनुजा बापट मैडम, या फिर आप प्रिंसिपल मैडम, आपके लोग सब लोग बोल रहे थे, कुछ ना कुछ मेरे बारे में बोल रहे थे, लेकिन उसके लिए मेरे यहाँ से इनपुट जाना जरूरी है, और वो ब्रांडिंग के लिए बहुत जरूरी है. आपका खुद का ब्रांडिंग होना जरूरी है. यू हैव टू go for your own personal branding, या तो your own product branding in a new way. Your appearance should be digital. आपको याद रखना है, आप कहीं पे भी, हर जगह पे digitally आपका appearance बहुत बहुत जरूरी है. Okay? क्या skill होने चाहिए? Okay? Innovator, visionary, काफी optimistic, बहुत positive रहना जरूरी है, क्योंकि business आपको कब नीचे डाल देगा और कब आप ऊपर रहेंगे, कहीं पे भी आप रहे, लेकिन आपको मॉन्क बन के बैठना है बिजनेस में. बहुत प्रॉफिट मिल गया तो खुश नहीं होना है, और बहुत लॉस हो गया तो रोना नहीं है. आपको याद रखना है कि आई कैन मेक द एवरेज ऑफ इट, एंड मैं कल इसमें और आगे बढ़ के ऑप्टिमिस्टिकली आगे बढ़ते रहना जरूरी है. ओके, यू शुड बी अ रिस्क टेकर. आपको रिस्क टेकर बनना पड़ेगा. क्यों रिस्क टेकर बनना पड़ेगा? क्योंकि आपको आपके लिए नहीं, सबके लिए कमाना है. तो आप किसी ना किसी को तो रिस्क लेनी है, तो आप ही ले लो. ओके, सो ले लो, एंड दैट इज हाउ यू कैन बी अ प्रॉब्लम सॉल्वर. जो डिसीजन ले सकता है वो बिजनेस में सर्वे हो सकता है. एकदम सिंपल बात है. तो मेरा कहना है कि भाई प्रॉब्लम सॉल्वर बनो. ओके, पैशनेट, जिस चीज के बारे में वो चीज ढूंढो और उसमें आप बिजनेस करो. अब जिसी चीज के बारे में, मे बी आप फैशन के बारे में हो सकता है, इंटीरियर डिजाइनिंग के बारे में हो सकता है, क्राफ्ट के बारे में हो सकता है, वॉट एवर, मे बी ब्यूटी हो सकती है. आपका स्किल क्या है आपको ढूंढना है. आपका स्किल सिर्फ नहीं, आपका पैशन क्या है, ये दो चीज आपने ढूंढ ली, इसका मतलब है यू कैन एबल टू स्टार्ट अ बिजनेस वेरी वेरी इजीली. स्ट्रेच योर पोटेंशियल. पोटेंशियल है,
आपके पास पोटेंशियल है, सबको 24 आवर्स दिए हैं और सबको सेम ब्रेन दिया है, यू आर रैशनल, आप कॉलेज में भी पढ़ रहे हो, भले आपको कम मार्क्स पढ़ रहे हो, आपका सक्सेस और कॉलेज के मार्क्स कुछ रिलेशन नहीं है. इतने सारे आपके पास लाखों एग्जांपल्स ले लो, यू टेक 110 एंड लैक्स ऑफ एग्जांपल, एवरी टाइम यू कैन इजीली सी वन थिंग, दैट इज जो सक्सेसफुल बिजनेस पर्सन है, नॉट नेसेसरीली ही हैज अ डिग्री ऑफ हार्ड वर्क, ओके, और ही इज फ्रॉम IIM और IIT, नॉट नेसेसरीली. I have a person who is from Ahmedabad. He is just 36 year old, and I was talking to him at one particular function. हम दोनों भी chief guest थे, तो हम दोनों एक दूसरे से बात कर रहे थे. 36 years age, he is having his all types of car. Okay, मतलब मैं आपको बता रही हूँ उसके scale का profit का scale कितना है. और मतलब 6 महीने में एक बार 1 month के लिए London में रहने के लिए जाता है, उसको पसंद है करके पूरे family के साथ जाता है. तो हाउ ही हैज अर्न, ही इज नॉट IITian, ही इज जस्ट क्लीनिंग ऑल द रिवर्स. और वो जो क्लीन करने, रिवर क्लीनिंग का जो आइडिया था, वो कैसे क्लीन करने का, वो उसने IIT से उठाया था. तो IIT का बंदा क्लीनिंग का प्रोडक्ट बनाया, लेकिन उसको सेल करने को नहीं आता था. इस बंदे ने बोला मैं सब देखता हूँ, तू सिर्फ क्लीनिंग कर, एग्जीक्यूशन तू कर, मैं मार्केट से उठा के लाता हूँ, सारे गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट इसके पास है, दोनों मिलकर संभाल रहे. देखो वो IITian नहीं है, फिर भी वो इतना लेवल का स्केलेबल बिजनेस कर सकता है. तो आपके पास पोटेंशियल है, आपको सिर्फ स्ट्रेच करना है. यू हैव टू स्ट्रेच योर पोटेंशियल, बी अ लीडर, बी अ लीडर. मेरे पास 3 P है जो आपको याद रखने हैं, बी अ प्रॉब्लम सॉल्वर, बी पैशनेट, एंड डेफिनेटली स्ट्रेच योर पोटेंशियल. ओके, पोटेंशियल तो आपके पास बहुत सारा है. एंटरप्रेनर बनने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये 3 चीजें हैं. बाकी तो अगर से पॉइंट्स वाइज बोले तो बहुत सारे पॉइंट निकलेंगे, हमें उन सब में नहीं जाते हुए 3 चीजों का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो मेरी तरफ से मुझे आपको बताने थे, दैट आई हैव टोल्ड यू आउट. यस, दिस इज हाउ वी यूज टू वर्क इन द इनिशियल फेज ऑफ आवर बिजनेस. डेली हमारा काम देखते थे हम कि भाई दिन में स्टार्ट किया तो कितना प्रोडक्टिव आउटपुट किया, 1 step अहेड गए कि नहीं बिजनेस में. एवरी डे फ्री टाइम कितना, काम करने के लिए टास्क के लिए कितना, तो एवरी डे का प्लानिंग बनता था. और ऐसे 1000, याद रखना मेरा पॉइंट, अगर आप बिजनेस स्टार्ट करते हो 1000 दिन तक, 1000 days यू नीड टू वेट. आपको एग्जिट नहीं मारनी, आपने उसके पहले एग्जिट मार ली तो गए, आप बिजनेस से बाहर हो जाओगे. 1000 day तक आपने आपको संभाल के रखना है और अपना काम ऑनेस्टली करते रहना है, 1 step अहेड आपको जाते रहना है. दैट इज हाउ यू कैन गो अहेड. ओके, सो दिस इज हाउ आई कैन से फ्रॉम माई साइड आई हैव एंडेड द सेशन. आई टोल्ड यू आउट वॉट एवर पॉसिबल. अगर एनी क्वेश्चन इफ यू हैव, दिस इज माई Gmail एंड दिस इज माई इवन नंबर. आई रिक्वेस्ट if yeah Kishori ma'am, yeah thank you so much madam, thank you. And yeah. If some students have any questions, we can take one or more, maybe 1 or 2 questions, 3 questions. And, madam has already given her Gmail, so you can put your query there. But as a process of our webinar, because we call it as a webinar and not only a guest lecture, so it has to be interactive. And so madam has extremely expressed her way of teaching, we all know, but as a webinar session, we may take 1 or 2 questions, maybe directly related to what ma'am has said, or maybe what has come to your head listening to ma'am, you can ask. We can take 1 or 2 questions, remaining you can put it on her Google mail. Yeah Google and WhatsApp both are okay, no problem. Yeah Thank you once again to our entire team. And now I request students to ask a question if you have. You can unmute yourself or put it in the chat box. I think Monica, she has raised hand in between during the session. Monica, you can go ahead with the question. No, it was by mistake, I think. Anyways, ma'am had made it very clear. Yeah. At the outset, let me put on record my sincere gratitude towards our
chief guest and chief speaker, Dr. Pallavi Shah. I do understand, madam, that when you put a entrepreneur word, there are so many aspects to that. The legal aspect, we can have a separate lecture. Then the patent, we can have a separate lecture. So we'll surely go, we'll trouble you sometimes later also. But the basic requirement is the motivation. And I think that you have nicely done with a lot of case studies and case examples of your own and so many other examples also of Tilak Mehta, very popular. Just when I was going through the list of participants, here you could see only 55 participants. But let me tell you, ma'am, that we have done the YouTube streaming. So there are a few of the students and teachers who have, you know, you who are going for the YouTube streaming as well. We have with us our students, our ex-students, students from other colleges, as well as the regular students of SY, TY and FY classes also. So thank you very much, ma'am, for motivating our students. And it is one of the most important objective of Pragati Entrepreneur. And you have aptly done that. Motivating is the first step. That you should be motivated to become an entrepreneur. So, आपने उनका डर पूरा भगा दिया है छोटा-छोटा examples देके in a very subtle language you have nicely explained. Thank you so much, madam. On my personal behalf, on the behalf of Thane Zilla Agri Shikshan Prasarak Mandals, Pragati College, IQSE, Commerce Association, and all my students. Thank you, madam. I also place on record thanks to our principal and vice principal, Principal Dr. Jyoti Pohane, madam, for always motivating us, vice principal and coordinator of Commerce Association, Anuja Bapat, madam, for this innovative program and having coordinated with Pragati Entrepreneur and IQSE. Also, let me put on record a sincere thanks to Mrs. Mansi Bhagwat. Actually, she was going to put the vote of thanks, but somehow she, because of online, there are so many advantages as well as disadvantages. And there is some network problem, it seems. Mrs. Swati Pusalkar for the slides that she has done at the initial period, the banner and the slide. Mrs. Neha Matre for the notice and the brochure. Mrs. Trupti More, our librarian, for the feedback form and the certificates that all the students will be getting. Mrs. Rupali, last but not the least, most important, because she has sent not only the links, but YouTube streaming and the entire IT, the entire webinar IT handling was done by Rupali madam. Also, I would like to thank the Commerce Association teachers. We both are there from Commerce Department, and we also have from Accountancy Department, Dr. Manoj Makwana, sir, and Mrs. Priya Mishra, madam. And most important, last but not the least, to all my ex-students, current students, and students from other colleges who came and attended this webinar, and because of that, this webinar was a grand success. Thank you so much, all. The feedback link is given in the chat box, and students are requested that they should fill that form so that they will get the certificate. Thank you so much again, madam. Thank you very much. Nice to see you after such a long time. And because of pandemic, we are not being able to meet. But this was a good opportunity to see and to listen to you. Thank you so much, madam. Thank you, dear students. Bapat, madam. Yes, thank you. Yes, we can end. I personally want to thank our guest speaker. So actually, I have unmuted myself. Yeah, principal, madam, is there? I think she has left. Okay. Right, so, now, with the permission of the chair, we will end up this program. And I request the students to fill in their attendance and the feedback form and then leave. Thank you, one, and thank you all. Yeah.
Rupali madam, I think we can stop the recording. Yes madam, stop. Yeah.